जो वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं उनको टाइम मैनेज करना है, बेसिकली आपको समय से समय को चुराना है। हेलो एवरीवन, यू वी मीट अगेन। वेलकम बैक टू अ टॉपर्स इंटरव्यू सीरीज फॉर नाबार्ड 22। एंड टुडे वी आर मीटिंग अ न्यू टॉपर दैट इज शिप्रा कनौजिया। नाउ देयर इज वन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग अबाउट शिप्रा। वी मीट एंड वी हैड अ डिस्कशन एंड दैट्स वेयर आई फाउंड आउट दैट शिप्रा हैज अ वेरी पॉजिटिव एटीट्यूड एज वेल एज अ वेरी डिटरमिंड बिहेवियर। सो लेट्स स्टार्ट दिस इंटरव्यू by knowing something about Shipra. Shipra, I would like you to brief us something about yourself. Sure, sir. So, I hail from Lucknow and I have completed my BTech from IIIT near Raipur in computer science. And then I have worked in Deloitte for 1 year. And then while I was working in Deloitte, I was planning to switch to government job, and then I got the opportunity and I'm currently working in State Bank of India, GITC, Navi Mumbai as specialist officer. Shipra, then, like, as we all know, after graduation, you had one year experience in Deloitte. Hmm. Then you have worked in SBI and then you started preparation for NABARD. Almost 10-month preparation of NABARD. Hmm. Aapka attitude kya tha preparation ke waqt? Hmm. Wo main janna chahunga. So, the 10-month journey is a bit long. We students, sometimes we lack motivation, our energy levels drop. But what motivated me was my determination and my commitment towards school. I knew that I have to achieve NABARD this year. I will crack this in my first attempt, and this is going to be my first and last attempt to NABARD as specialist officer. So I was highly focused. I was driven by my inner conscience, I can say. And I had made a discipline and a strict schedule, and I used to stick to it. We all make schedules, we have made it in past as well. But the problem is we don't be honest with it. Yeah. That happens with everyone. Yes. Sometimes it's okay. We can cheat with ourselves. We can sleep. We can snooze our alarm. Some days it's okay. It can also be treated as the sign our body is giving that we need more sleep. Yeah. If you will be harsh on your body, this 10-month journey, it will not fetch you good results. You should also enjoy the journey. Yeah. You can take some time break. You can go for a trek or you can go out for a movie. You don't need to be very brutal with yourself. You should enjoy it. Then only your mind will be able to capture the content you are giving it. Right? Yeah. So your preparation should be solid. Yes. You should enjoy this journey. Yeah. The other thing, continuing to this attitude part only, I would like to know what were the small things and some big things which you dedicatedly used to do during your preparation. One major sacrifice that I gave for this 10-month journey was that I didn't visit my hometown. It was Diwali, and the mains was scheduled just by the weekend, Saturday, and I think Diwali was on Tuesday or Wednesday. I had booked my tickets. I was even prepared for my mains exam. But I was committed towards my goal. I didn't want to shift my focus. So I cancelled my ticket and everything. So I was very much positive and I was highly determined towards achieving my goal. Small things that I did was that I used to read daily news articles and GA sections conducted by your team as well. And I used to make hand notes. I used to create notes of GA as well. People usually go and download dumps from the websites. They go and read PDFs. Yes. You are not at all paying attention towards it. You are not serious about it. That was my strategy. So I used to make notes for GK as well. And after the month end, I used to go and download that PDFs and I will verify my notes. I will add points. I will enrich my notes as well. So GK, you should be start preparing for 4 to 5 months prior, and with GK you prepare a lot of other aligned subjects as well, so you are a bit confident ki the sabse bada jo mera task hai GK ka wo mera dheere dheere daily prepare kar rahi hu. Yes. Jo bhi free time milta tha mujhe office mein, maine usme telegram channels wagera ko join kar rakha tha. N number of channels are there, unme jo bhi GK ke related ya jo bhi koi schemes aati thi thoda unko pad liya, questions free time mein apne quizzes attempt kar liye, to thoda confidence aa gaya, kuch knowledge aapne seekha. न्यूज़पेपर्स वगैरह के जो एप्स होते हैं आप उनको पढ़ सकते हो.
इस तरीके से मैंने अपने डेली जो रूटीन है इनमें जो टाइम हम सोशल मीडिया या इन सब पे स्पेंड करते हैं बहुत ज्यादा एक्सेसिव, उसको स्टॉप किया। रात को सोने से पहले मेरा एक टारगेट था कि मैं मोबाइल नहीं चलाऊंगी, बिकॉज वो मुझे फिर 1 घंटे से 2 घंटे हो जाते थे। मैंने यस स्टॉप की अपनी वो हैबिट, और मैंने एक कोई थीम पकड़ के उसको पढ़ा, और रात को सो के मैं उसी से बंद करती थी अपनी डे ऐसा। ओके, नाउ दैट्स अ वेरी वेरी ग्रेट थॉट फ्रॉम शिप्रा। आई थिंक ऑल द स्टूडेंट्स कुड गेन हियर्स अ टॉपर स्टेप। और ये टॉपर स्टेप रहेगी कि कोई भी जर्नी छोटे छोटे स्टेप से होती है और बड़े बड़े स्टेप से होती है, बट यू शुड कीप इट एंड यू शुड कीप इट कंसिस्टेंटली टूवर्ड्स योर गोल। ओके, द अदर क्वेश्चन आई वुड लाइक टू आस्क यू इज 10 month जर्नी फॉर प्रिपरेशन फॉर एनी एग्जाम शिप्रा इज वेरी डिफिकल्ट, एंड इन दिस लॉन्ग जर्नी ऑफन कैंडिडेट फेस वेरी डिफिकल्ट चैलेंजेस, एंड इन दैट चैलेंजेस दे एक्चुअली लूज देयर कंसिस्टेंसी एंड लाई विथ देमसेल्व्स। सो इस चीज में कैंडिडेट्स को क्या करना चाहिए व्हेन द जर्नी इज लॉन्ग, हाउ टू मेंटेन दैट टेम्पो, व्हाट्स योर लाइक थॉट ऑन दिस? सर डेफिनेटली द स्टूडेंट नीड्स टू बी ऑनेस्ट विद देयर प्रिपरेशन देयर सेल्फ, बिकॉज अगर हम जो ऑनेस्टी हम अपनी प्रिपरेशन में दिखाते हैं उसका फल हमें जरूर मिलता है, मेरा हमेशा से मानना है। तो जब आप हार्डवर्क कर रहे होते हो तो उसके साथ आपको एक ऑनेस्टी रखनी होती है अपने साथ। अब होता क्या है कि ये 10 महीने की जर्नी होती है, जब रिक्रूटमेंट आता है तभी बच्चे पढ़ने बैठते हैं, जब मेंस का रिजल्ट आएगा तब मेंस की तैयारी करेंगे। तो मतलब आप अपने आप को कम असेस कर रहे हो, आप खुद ही अंडर कॉन्फिडेंट हो कि मेरा मेंस में नहीं होगा तो मैं अभी से प्रिपरेशन क्यों स्टार्ट करूँ। लोगों को नहीं पता कि सिर्फ 1 महीने का ही टाइम होता है, एंड मी बीइंग फ्रॉम स्पेशलिस्ट बैकग्राउंड आई हैड टू पुट एक्स्ट्रा एफर्ट्स राइट। सो प्री खत्म हुआ, 2-3 दिन आई टुक कंप्लीट ब्रेक एंड देन आई अगेन स्टार्टेड प्रिपेयरिंग फॉर मेन्स। सो ये जो 10 months जर्नी है इसमें हमें कंसिस्टेंट रहना है। कुछ दिन हम बहुत एक्स्ट्रा चार्ज हो जाते हैं तो हमने 4 घंटे पढ़ लिया, 5 घंटे पढ़ लिया, कुछ दिन आधे घंटा या 1 घंटा, सबकी अपनी अपनी एक बैलेंस हमें मेंटेन करके रखना पड़ता है। बट सबको पता था कि हाँ ओवरऑल मैंने इस हफ्ते इतना कंप्लीट कर लिया, अपने गोल्स अचीव कर लिए हैं। तो वो सेट टारगेट्स आपको मंथली या टॉपिक वाइज सेट करके रखना और उन टॉपिक्स को धीरे धीरे कवर करना, तो आपको खुद कॉन्फिडेंस आएगा और एक बार आप उस लाइन पे चलने लगते हो तो आपको मजा भी आने लगता है। तो मुझे ही मजा आता था कि हाँ मैंने अब ये कंप्लीट कर लिया तो अब मुझे ये स्कीम्स पे जाना है, मुझे ये करना है, या मुझे वो वीडियो लगाना है तो मैंने सेव टू वॉच इन क्यू रख दिया था उस वीडियो को, ऑफिस में बैठे बैठे कुछ अच्छा कंटेंट मिल गया। तो इस तरीके से मैंने धीरे धीरे स्लो स्टेप्स बट कंसिस्टेंट रखी। एंड रिगार्डिंग लाइक एज यू वर वर्किंग ऑलरेडी इन SBI, देन व्हाट वाज दैट ड्राइविंग फोर्स? क्योंकि जर्नी बहुत लंबी है, ऑलरेडी आप वर्किंग प्रोफेशनल हो, बहुत सारे चैलेंजेस है, तो फिर ऐसा क्या ड्राइविंग फोर्स था जो कि आपको पुश कर रहा था नाबार्ड की तरफ, ये मैं जानना चाहूंगा। SBI इज अ वेरी गुड जॉब डेफिनेटली। देर आर लॉट ऑफ एस्पिरेंट्स हू रीच आउट टू मी, हाउ शुड आई प्रिपेयर फॉर SBI, आई ऑनेस्टली गाइड देम। बट वंस आई वॉज इन SBI आई फाउंड दैट, आई मीन आई हैव दिस थिंग इन माई लाइफ दैट आई वॉन्ट टू अचीव, आई वॉन्ट टू एम फॉर हायर एंड हायर पोजिशन। सो वेन आई केम टू SBI आई फाउंड माई पियर्स प्रिपेयरिंग फॉर एग्जाम्स लाइक SEBI, RBI, NABARD। सो दैट वॉज देयर, फ्रॉम देयर द मोटिवेशन केम। आई वेंट एंड आई गूगल डाउन दैट नाइट कि क्या है ये NABARD। जब एडवर्टीजमेंट आया लकीली मैंने उसको फिल कर लिया ऑन टाइम, बिकॉज आई वॉज गोइंग टू मिस आउट दैट नोटिफिकेशन दिस ईयर। मैंने फिल किया, फिर जाना समझा, फिर मुझे लगा कि हाँ मैं भी कर सकती हूँ। अगर हमारे ऑफिस से या बहुत सारे जो वर्किंग प्रोफेशनल जिनके इंटरव्यूज यूट्यूब पे आते हैं अगर वो सब कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकती हूँ। ऑल दैट आई वॉन्ट आई हैड टू डू वॉज हार्ड वर्क, आई हैड टू पुट एक्स्ट्रा एफर्ट, थोड़ा बॉडी को पुश करना है कि नहीं ऑफिस आज के 9 घंटे बाद मुझे बैठना है, मुझे करना है करना है करना है। ये मन में अगर आपने ठान ली है तो आप कर लोगे। Yes, I got it. I think students should be inspired from this, that not quitting and never giving up until and unless you become the better version of yourself, until and unless you attain a better position. I think Shipra is all about striving for that position. Am I right, Shipra? Yes, sir. Yeah. So I will come back again to the post for which you applied. You applied for specialized post in IT stream. Ab, it is well said that before going to a war, you should know your enemy. Now, for all the general candidates, आपके पास material है, आपके पास syllabus है, आपके पास guidance भी है. But specialized stream like Shipra, many of the candidates don't know their enemy only.
So in that, can you shed some light? Sure, sir. So the problem with the general candidates who are not serious about their goals, I would say that ki unko aisa lagta hai ki everything is available freely, so they don't pay much attention to it. Yeah. They take it for granted. I used internet and all these resources as my core during my preparation. तो जब कोई चीज हम पे करके यूज कर रहे होते हैं तो हम उस पर फोकस रखते हैं, पर जब कुछ फ्रीली अवेलेबल है हम उसका क्यों नहीं यूज कर रहे? तो जर्नलिस्ट कैंडिडेट्स शुड फील ब्लेस्ड दैट दे हैव सो मच ऑफ सोर्सेज अराउंड देमसेल्व्स एंड दे कैन प्रिपेयर वेरी वेल. दे डोंट नीड टू बी, दे हैव अ क्लियर पाथ, दे आर ऑन अ गाइडेड पाथ. सो दैट इज वन एडवांटेज एंड दे ऑल शुड यूटिलाइज दैट एडवांटेज. Now coming back to the question of specialists, so yeah, when I was even preparing, I also felt that with specialists we don't have much content, we don't have much sources, so it was very difficult. So I sat down and I strategized how I will prepare for my three phases. Yes. Starting from pre, mains and interview. So that I strategized, I used multiple sources. This topic I will cover from this website, this topic I will cover from the standard book I used to study in computer science, my course. You should be clear कि आपको नोट्स बनाने हैं, आपको खुद के नोट्स बनाने हैं, तो you should start early. You don't have much sources, right? तो आपको अपने नोट्स बनाने हैं तो लग जाओ काम पे, वेट मत करो रिजल्ट के आने का, क्योंकि बहुत कम टाइम होता है प्री और मेंस के बीच में. Yes. That is one big hurdle for people in specialist cadre. Okay. So the other question which now I would come to is that you are a working professional. Yes, sir. Now when people are already working, maybe in private or maybe working professional as you were in SBI. So, aap jab SBI mein the, aap like apart from daily challenges, you have your personal life, you have job, and at the same time you are preparing for an exam like NABARD. So, aapne ye sab balance kaise kiya ye main janna chahunga. And I think students ko bhi isse ek idea mil jayega ki how they can multitask or maybe balance their things of life also. So, can you just give them some advice in that context? So, sir, definitely one has to maintain balance among all these phases of life, then only you will be happy, and once you are happy then only you will be able to perform better. So office ka I have decided ki office ka jo bhi kaam hai wo main honestly office mein wahin pe hi nipta dungi, main ghar pe wo lekar nahi aaungi, right? To office ka jo bhi kaam mujhe milta tha assigned activity mein wo karke rakh leti thi, aur kai baar to main aisa karti thi ki 2-3 din ka kaam bhi pehle se hi karke rakh leti thi. To office is still office. After that those 8-9 hours, whatever I have, that are mine. अब उसमें I used to come back to home, थोड़ा एक दो घंटा आपने refresh किया अपने आप को, कुछ songs सुन लिए या कुछ shopping वगैरह कर ली, and then घर आके मैंने तुरंत पढ़ना start किया. मतलब मुझे आज क्या पढ़ना है ये मैं morning में ही decide कर लेती थी. So one thing that एक तो हम एक आपका plan बनाते हैं पूरी journey में हम कैसे काम करेंगे, right? कि अब mains है तो मैं mains में ऐसे ऐसे strategize करूंगी. एक होता है कि हम daily goals जो सेट करें, जब आप आज आपने डिसाइड किया कि आज आप ये टॉपिक पढ़ोगे, राइट? और जब आप पढ़ लेते हो तो आपको खुद को एक खुशी मिलती है, जो छोटे छोटे अचीवमेंट आप रखते हो ना, आपको उससे आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होता है और आपकी प्रिपरेशन पे एक वो टिक हो रहा था कि दिस इज आई हैव कंप्लीटेड, दिस आई हैव कंप्लीटेड, तो आपको भी लगता है कि हाँ मैं प्रिपेयर्ड हूँ, मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ, तो आपका कॉन्फिडेंस अपने आप बूस्ट होता है, तो आप अपने आप को कम एसेस नहीं करोगे. आपको भी लगेगा जब आप को एक फेथ होना चाहिए, कोई बिलीफ होना चाहिए कि मैंने प्रिपरेशन अच्छी की है, ऑनेस्टी के साथ की है, मैंने पूरा अपना हार्डवर्क दे रखा है, टाइम दे रखा है, मेरा हो जाएगा, राइट? जब एग्जाम्स खत्म होते थे, जैसे कि लाइक प्री खत्म हुआ, तो 2-3 दिन तक लाइक अ नॉर्मल स्टूडेंट मैं भी बिल्कुल लैपटॉप नहीं छूना है, कुछ नहीं, 2-3 दिन पूरा डिटॉक्स चली जाती थी, ट्रैक करने चले गए, जो भी मुझे लगता था कि एग्जाम खत्म हो जाएगा तो मैं ये काम करूंगी, तो मैं वो सब जाती थी घूमने फिरने. उसके बाद वंस यू आर बैक, टाइम ज्यादा वेस्ट नहीं करना है, लेट्स स्टार्ट स्टडिंग, सेम गोज विद मेंस. तो इस तरीके से सब चीजों के बीच में एक बैलेंस होना जरूरी है. यस, आई थिंक व्हाट स्टूडेंट्स कैन लर्न फ्रॉम इज दैट व्हेन यू लव योर जर्नी ऑटोमेटिकली आपका बैलेंस क्रिएट हो जाएगा. एज शी मैनेज थ्री थिंग्स एट अ टाइम. अब ये आपके, हम तो बस डेली चैलेंजेस जैसे कि सिलेबस या फिर जनरल कैंडिडेट्स, इतना पीआईबी, जैसे कि एक नॉर्मल क्वेश्चन होता है सर कितने मंथ्स का पीआईबी करे, यहर शिप्रा कुड बी एन सच अ ग्रेट एग्जाम्पल फॉर सच स्टूडेंट्स जो कि जनरल स्ट्रीम से अप्लाई कर रहे हैं. She managed her job, she managed her personal life, as well as she has prepared for NABARD, that also preparing holistically from YouTube and internet sources. I think many candidates should learn from this. Shipra, yes,
आई विल कंटिन्यू माई क्वेश्चन. बहुत सारे फ्रेशर स्टूडेंट जो होते हैं जिनके पास कोई भी वर्किंग एक्सपीरियंस नहीं होता है, उनके मन में ये मिथ होता है कि नाबार्ड या फिर और कोई गवर्नमेंट एग्जाम्स में वर्किंग प्रोफेशनल्स के पास एक्सपीरियंस है, इसलिए उनका सिलेक्शन ज्यादा प्रोबेबिलिटी है. एंड एट द सेम टाइम वर्किंग प्रोफेशनल्स के मन में ये मिथ होता है कि फुल टाइम स्टूडेंट्स जो है या फिर फ्रेशर्स है उनके पास बहुत सारा टाइम है प्रिपेयर करने का, इसीलिए वो लोग सिलेक्ट हो सकते हैं. ये दोनों जो एनोमलीज है या फिर दोनों जो मिसकंसेप्शन है, इसके रिगार्डिंग व्हाट यू वुड लाइक टू शेयर टू अ कैंडिडेट्स. सर, जो फ्रेशर्स फील करते हैं वो मैंने भी फील किया था, बिकॉज एवरी एक्सपर्ट वॉज वंस अ बिगिनर. सो मुझे भी वो लगता था कि मेरे पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है या मैंने कभी किसी गवर्नमेंट जॉब में काम नहीं किया, तो डेफिनेटली जो लोग एक एक्सपीरियंस कैरी कर रहे हैं उनका जो प्रोफाइल है वो स्टैंड आउट करेगा, उनको एक एज मिलेगा. देर इज एन एज बट इट इज नॉट एवरीथिंग. जो भी रिक्रूटमेंट बॉडी होती है वो ये चीज एंश्योर करती है कि जो फ्रेशर कैंडिडेट आ रहा है उसको भी इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले. इफ यू हैव दैट पोटेंशियल, इफ यू हैव दैट कॉन्फिडेंस दैट अस पर्सन हु इज हैविंग एक्सपीरियंस वो कैरी कर रहा है, तो व्हाई नॉट दे विल सेलेक्ट यू. सो दिस इज अ मिथ दैट अ पर्सन हु इज कैरिंग एक्सपीरियंस विल बी क्वालिफाइड एंड आई विल नॉट बी. नेवर असेस योरसेल्फ, नेवर बी अंडर कॉन्फिडेंट. यू शुड बी फुल ऑफ कॉन्फिडेंस, यू शुड हैव फेथ, यू शुड हैव बिलीफ इन योर हार्ड वर्क. वट एवर योर स्टोरी इज, यू शुड स्टिक टू इट एंड just believe that things will work out for me. Yes. Right? You should be optimistic. You have given your best and now leave the rest. Have faith. Ki ho jayega. Now coming towards the working candidates, we believe that jo log ghar pe hain ya freshers hain jinka work from home chal raha hai, they have ample amount of time. To aaram se kaam kar sakte hain. Hame to ghar ke bhi bahut sare aur kaamon ko bhi dekhna hota hai. Yes. Agree ki haan, time unke paas zyada hai. But time hamare paas bhi hota hai. Hota ye hai ki hum उस टाइम को वेस्ट करते हैं. वेस्ट करते हैं. हम ऑफिस से आए तो हम क्या 2 घंटे थोड़ा चिल करेंगे, बैठेंगे या कोई सीरीज लगा ली. ये सारी चीजें एडिक्टिंग जो हम कर रहे होते सोशल मीडिया और ये सारी चीजें कि हम 2-2 घंटे हम रील्स देख रहे हैं, इसको हमें कम करना होगा. और ये ऐसा नहीं कि आज मैं फोन चलाऊंगी ही नहीं, ये नहीं हो सकता. आज 2-3 घंटे मैंने अपने फोन में क्या कर रखा था कि मैंने इंस्टाग्राम और फेसबुक को इन सब जो ऐप्स इनका टाइमर लगा दिया था कि वो बस 1 घंटे तक का, ये सुबह आधे घंटे चला लेते हो शाम को, ताकि मैं सुबह से शाम अपडेटेड रहूं क्या हुआ अराउंड द वर्ल्ड. तो जो वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं उनको टाइम मैनेज करना है. बेसिकली आपको समय से समय को चुराना है. यस एग्जैक्टली. आपको कोशिश करनी है कि आप जितना ज्यादा से ज्यादा समय जो है, जो आप दिन में भी रहते हो ऑफिस में, उसको भी आप लगाओ कि आप स्ट्रेटेजाइज करो कि आज शाम को मुझे क्या करना है. मैं एक काम मैंने ये किया था कि जो मुझे कुछ आंसर्स होते थे मैंने उनको वॉइस रिकॉर्ड कर लेती थी और मैं ऑफिस में बैठ के उनको सुनती थी. मेरे पास आज भी मेरे फोन में वो रिकॉर्डिंग्स हैं जो मैंने अपने आंसर्स बनाए थे. तो कुछ आंसर्स मुझे याद करने होते थे, लाइक व्हेन आई हैव टू राइट डिस्क्रिप्टिव आंसर. तो वो हुआ. जो GK वगैरह है वो मैं, जो मैराथन चलती थी यूट्यूब पे, वो मैं ऑफिस में बैठ के थोड़ा बहुत कर लिया. बाकी मैं जब घर पे फ्री टाइम रहता था तो मैं तब उसको कवर किया. तो इट शुड बी, दिस प्रिपरेशन शुड बी देयर इन योर डेली लाइफ. इट शुड बी अ पार्ट ऑफ योर रूटीन. या दैट आई कैन से इट साउंड्स लाइक अ बिट पागलपन, बट अगर आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में करना है और अगर आपको चाहिए कि हाँ मुझे करना है, तो पागलपन, वो जुनूनियत होनी चाहिए आपके अंदर. यस. सो आई थिंक मेनी स्टूडेंट्स वुड बी एक्चुअली impressed as well as inspired कि this myths या फिर जो भी preconceived notions होते हैं market में बहुत सारे exams के regarding, वो छोड़कर sticking to the basics is very very important. Yeah. And determination will lead you somewhere or other. Now that is very very important. Now let's start a new chapter and that is most important thing, which is interview. Exactly. अगर हम interview के बारे में अगर शिप्रा बात करते तो just मेरे मन में एक thought आ रहा है कि जो इंटरव्यू का स्टार्ट होता है, इट स्टार्ट्स विद इंट्रोडक्शन एंड देयर आर मेनी क्वेश्चंस रिलेटेड टू इंट्रोडक्शन. लोगों को पता ही नहीं होता है कि इंट्रोडक्शन में कहे क्या. सो नॉर्मली स्टूडेंट्स आर आस्क अबाउट ब्रीफिंग योरसेल्फ और इंट्रोड्यूस योरसेल्फ. व्हाट वाज योर अप्रोच व्हेन यू फेस द फाइनल इंटरव्यू? सो इंट्रोडक्शन इज योर ओपनिंग, राइट? सो ओपनिंग जबरदस्त होनी चाहिए. मतलब panel has already have your biodata, right? They have your DAF, they have already gone through what you are. Ek unko gist mil chuka hai. When they ask you ki tell us about yourself, or usually NABARD they have the habit of
ब्रीफ अबाउट योरसेल्फ इन 1 मिनट और 2 मिनट. तो दो तरीके से मैंने प्रिपेयर किया था इंट्रोडक्शन के लिए. एक तो मेरा जो जेनरिक इंट्रोडक्शन है जो थोड़ा लंबा था लाइक 2 मिनट का, मैंने एक वो रखा था, और एक मैंने 1 मिनट या एक वैसा इंट्रोडक्शन भी रखा हुआ था. इंट्रोडक्शन में स्टूडेंट सबसे ज्यादा मिस आउट करते हैं कि वो एक वो स्टोरी नहीं क्रिएट कर पाते. वो जस्ट लाइक कि मैंने 10th किया, देन मैंने 12th यहाँ से किया, देन मैंने बीटेक किया, एक मोनोटोनस रहता है. दे वॉन्ट टू फाइंड आउट समथिंग डिफरेंट. सो वेन वेन यू आर गिविंग एंड एवरीबडी हैज समथिंग और अदर वेरी डिफरेंट, यू कैन यू जस्ट नीड टू पुट फोर्थ दैट इन अ राइट वे सो दैट दे आर इंटरेस्टेड इन योर प्रोफाइल, दे आर इंटरेस्टेड टू लिसन फर्दर टू यू. So suppose I have studied from Kendra Vidyalaya Sangathan. So I have mentioned that I am a KV student. If you are from Navoday Vidyalaya, you should mention. If you are having a humble background, you should mention that despite all the odds, like you are a farmer background, you have farm fields or something, you have worked, you should put forth. You should mention. You have NGOs, you have worked, you should. So one brief introduction can be that. Go and find what is your golden point that aligns with NABARD's goal, right? And yes. Put that in your 1 minute. ताकि उनको मिले कि हाँ, this person is not just coming for a job, he is also looking for giving something to the society as well. Yes. So here one more tip to the candidates would be for any organization or any interview when we go, most of the candidates try to portray themselves. कि why the organization should be selecting them. But here, I think Shipra has noted a very important point. Candidates should rather try to just tell the differentiating factor as well as some spark that interview panel may see and look at that candidate that this is the right fit for the organization. I think ye baat bahut badi hai students ke liye to find out what is that spark in themselves that they would mention in their introduction. The next question is, कि आपने जब इंटरव्यू प्रिपेयर किया, सो यू आई थिंक यू वर आल्सो अ स्टूडेंट एंड यू आल्सो हैड मेनी ऑफ द अजम्पशंस एज वेल एज प्रीकंसीव्ड नोशन रिगार्डिंग इंटरव्यू एंड ओवरऑल प्रिपरेशन. सो हाउ डिड यू ट्रांसफॉर्म योरसेल्फ इन दिस प्रोसेस? सर, फर्स्ट थिंग वाज दैट आई हैड प्लान दैट आई विल गिव मॉक्स. जितने भी मॉक्स मिलेंगे मैं सारे मॉक्स करूंगी. तो मॉक्स थोड़े ग्रिलिंग होते हैं, थोड़ा आपका कॉन्फिडेंस कम हो जाता है, बट उसको एक पॉजिटिव डायमेंशन मिलेगा, उसका एक पर्सपेक्टिव आपको बदलना होगा. कि जो मुझे फीडबैक मिला है इसका मतलब ये नहीं कि मुझे नहीं आता या मेरा नहीं हो पाएगा. उस फीडबैक को आपको फिर इनकॉर्पोरेट करना है और आपको उनको अपने जो एक्चुअल इंटरव्यू है उसमें फीडबैक को पॉजिटिवली लो, उसको याद रखो. आई रिमेम्बर जो मेरा आपके साथ मॉक इंटरव्यू था वो मेरे मेन इंटरव्यू के एक वीक जस्ट पहले था. आई वॉज ऑलमोस्ट प्रिपेयर्ड एवरीथिंग, बट देर वर सर्टेन की पॉइंट्स यू हैव highlighted ki Shipra this you should work, Shipra this you should work, and I went back, maine apne answers ko improve kiya, apni personality apne aap sab maintain kiya. Aur jab main interview ke main day mein thi to maine un points ko dhyan mein rakha. To jo ye mock interview se feedback milte hain ye very bahut important hote hain. Aap apne negative points ko dhyan mein rakhte ho to fir wo negative points wahan nahi aate, wo aapke sab positive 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 hi ho raha hota hai. Yes. Dusra rahi baat interview transformation ki, to interview के लिए सबसे पहले मैंने 10-15 क्वेश्चंस बनाए एचआर, फिर टेक्निकल, फिर थोड़े जेनरिक. तो मैंने इंटरव्यू की प्रिपरेशन सिर्फ आईटी स्ट्रीम स्पेसिफिक नहीं की थी, मैंने जर्नलिस्ट भी प्रिपेयर किया था कि दे माइट आस्क एनीथिंग, तो आपको आंसर देना आना चाहिए उस वक्त. तो उसके लिए मैंने नाबार्ड की जो एनुअल रिपोर्ट है, सिंस आई एम वर्किंग इन SBI, तो मुझसे नाबार्ड और SBI का कोरिलेशन भी पूछ सकते हैं, राइट? तो मैंने SBI का भी एनुअल रिपोर्ट पढ़ा, तो मुझे डबल मेहनत ऐसी लगती थी कि मुझे नाबार्ड का भी एनुअल रिपोर्ट पढ़ना है. एक कंपैरिजन होगा कि वाई SBI में क्या कर रहे हो आप. तो वो सब भी मैंने प्रिपेयर किया. एक अपनी लाइफस्टाइल में चेंज जो मैंने किया कि आई एम अ नाइट आउल, मैं रात को 2-3 बजे तक पढ़ सकती हूँ, पर सुबह उठना मुझसे नहीं हो पाता था. अब इंटरव्यूज यूजुअली मॉर्निंग में होते हैं, ठीक? तो उस डी डे के लिए मैंने अपने आप को एक महीने पहले से प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दिया, राइट? मैंने 15 दिसंबर, मुझे आज भी वो डेट याद है, कि मैंने सुबह उठना स्टार्ट किया. मैंने 7-8 बजे, मुझे एक हफ्ता प्रॉब्लम हुई लिटरली कि मैं अलार्म बंद करके सो जाती थी, रात में भी नींद नहीं आ रही है. तो वो थोड़ा स्लीप साइकिल मेंटेन किया, फिर धीरे धीरे मेरी आंख खुलने लगी. फिर मैंने सुबह फिर अपना जो काम मैं रात में कर रही थी वो मैंने फिर सुबह रिव्यूजन वगैरह स्टार्ट की. तो रात में मैं पढ़ती थी और सुबह मैं रिव्यूजन करने लगी, तो मुझे बहुत मजा भी आने लगा कि सुबह उठ के मेरा रिव्यूजन हो रहा, तो मुझे अच्छा लग रहा है. वो दिन भर आप कि माइंड में चल रही होती है चीजें. तो इस तरीके से मैंने लाइफस्टाइल चेंज की. एग्जाम के 20 दिन पहले नो जंक फूड, नो नथिंग, हेल्दी फूड, बहुत पीसफुल, थोड़ा नहीं कोई
फालतू जैसे लड़ाई झगड़ा ये सब जो ऑफिस में होते रहते हैं वो यस सब मैंने अवॉइड किया कि नहीं, आई शुड बी एट पीस, दिस इज द राइट टाइम. एकदम एक साधना में चले जाओ आप 1-1.5 हफ्ते पहले, राइट? यस आपको ये करना है, एक मेडिटेटिव पोजीशन पे आ जाओ. और आपको इंटरव्यू में एक इम्पॉर्टेंट टिप मेरी ये रहेगी स्टूडेंट्स को कि आपको जो भी करंट अफेयर्स चल रहा था, जो भी न्यूज़ होती है उससे अपडेटेड रहो. यस मुझे मेरे इंटरव्यू में काफी बेनिफिट मिला था तो. और इंटरव्यू वाले दिन का भी अगर आपको टाइम है न्यूज़पेपर पढ़ लो, नहीं तो आजकल सब कुछ सोशल मीडिया पे अवेलेबल है, फटाफट से वो टॉप 10 हेडलाइन से कुछ इंटरेस्टिंग आपके डोमेन का पढ़ के जाओ. बिल्कुल ओके नाउ दैट्स अगेन अ वेरी वेल टिप एंड वन थिंग आई वुड लाइक टू मेंशन इज दैट शिप्रा मेंशन्ड अबाउट आवर मॉक इंटरव्यूज सो आई विल कम टू मॉक इंटरव्यूज ओनली आई स्टिल रिमेंबर द क्वेश्चन एंड द क्वेश्चन विच वी आस्क्ड वॉज दैट शी ऑलरेडी हैड वर्कड इन डेलॉयट देन शी वर्कड इन SBI सो नाउ वाई शी इज चूजिंग नाबार्ड दैट वॉज द क्वेश्चन एंड आई विल जम्प डाउन टू दिस क्वेश्चन ओनली इट सेल्फ शिप्रा वाई नाबार्ड I want you to tell our candidates that why did you choose NABARD and please share your thoughts in this context. Sir, we all know that NABARD is a regulatory body. It is one of the apex financial institution of the nation. So I always had the thought of striving better and better in life. So when NABARD, I found out what NABARD is, I found that this is the organization, the projects they are doing, I have already done in my BTEC. I have got some scholarships also from central government for doing those projects. I have worked for agriculture related projects and it has always intrigued me. I was always inclined towards that kind of work. So I found ki yes. my professional goals align better. I'll be more satisfied than whatever I am doing if I'll be working in NABARD. So that was my driving force ki haan, main already is project mein maine kaam kar rakhe hain. फार्मर और एग्रीकल्चर रिलेटेड और मुझे अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि जो मेरी स्किल सेट है, जो मेरा मशीन लर्निंग AI का डोमेन है उसको अगर मैं फार्मिंग या फिर सोशल बेनिफिट के लिए यूज कर सकते जो ऑलरेडी NABARD कर रहा है, इट वुड बी अ गुड फिट फॉर मी. सो यू शुड आइडेंटिफाई दैट वेयर यू विल फिट इन टू. इवन इन इंटरव्यू समटाइम्स दे आस्क कि आप कौन से डिपार्टमेंट में फिट रहोगे. तो अगर आप वो आइडिया, बहुत सारे इंटरव्यू के क्वेश्चन ऑलमोस्ट सिमिलर लाइन्स पे होते हैं तो अगर आपने एक क्वेश्चन प्रिपेयर किया होता है, अगर इंटरव्यू में आपसे कुछ नया क्वेश्चन पूछ लेते हैं तो आपको पुराने जो आपने क्वेश्चन प्रिपेयर किए थे ना उनसे पॉइंट्स मिलते हैं. यू कैन नॉट बी प्रिपेयर विद ऑल द क्वेश्चंस दे आर गोइंग टू आस्क. यू कैन बी प्रिपेयर फॉर 50%, 50% विल बी अननोन. ओके सो आई वुड लाइक टू शेयर विद द कैंडिडेट्स दैट दिस वाज द सेम क्वेश्चन व्हिच वी आस्क्ड इन द मॉक इंटरव्यूज इटसेल्फ एंड इन दैट मॉक इंटरव्यू लाइक वी रिकमेंडेड शिप्रा दैट Whenever someone asks you that why NABARD or why specific this organization or what is the driving force, the most important thing is your honesty. Exactly. That what was that honest thing or maybe if you are not having those answers because a lot of the students actually don't know why they are applying for a specific organization. Am I right, Shipra? Yes, sir. But every student should try to find out those answers. They should sit with themselves and they should jot down that these are the specific reasons. I think Shipra did the same exercise. And this is the answer she gave. And I think this is very impressive answer. In reality, what happens is that most of the cases, it is that we all are aspiring for a government job. It is not that we always will have a specific alignment with NABARD. Like in my case, I have worked in agriculture project. I had inclination towards it. But yes. not everybody will have. So finding an honest answer, finding a key element that shows that why you should be selected for NABARD, that nobody can tell you. Like you gave me feedback, I even asked you, you have given me tips, I even went and asked out my friends and colleagues what should I write. Everybody said ki this you only have to figure out, and then that answer comes from your inside, what you feel like. Exactly. It reflects in your answer, right? Exactly. And then only they'll select ki this is not a fabricated answer, this is not something googled, this yes. is your own answer, this is your story. Yes. Right. I think every candidate should try to make their own story. And I think in that hope, they may definitely get this answer. The next part is about your preparation, Shipra. Mm. There are a lot of challenges in preparation. Mm. Now, let us talk about the candidates who are applying for specialized streams. Mm. Now, we all know you applied for IT specialized stream. Mm. Now, phase one, you had to study for ESI and ARD. Yes, sir. Now, for the matter of fact, you know
कि वो ESI और ARD फेज टू में नहीं आने वाला है, तो फेज वन में डिफरेंट सिलेबस, फेज टू में डिफरेंट सिलेबस, हाउ डिड यू डील विद दिस चैलेंज? दिस इज वन ऑफ द कॉम्प्लिकेटेड पार्ट ऑफ NABARD प्रिपरेशन, कि जो आपने बोला कि फेज वन इज डिफरेंट, फेज टू इज डिफरेंट, सो आई थिंक स्ट्रेटेजाइज योरसेल्फ, स्ट्रेटेजाइज योर प्रिपरेशन, स्पेशली पीपल हु आर वर्किंग इन स्पेशलिस्ट स्ट्रीम. यू शुड अंडरस्टैंड द नेचर ऑफ द एग्जामिनेशन. द प्रीलिम्स एग्जाम हैज merit section and qualifying section. So in qualifying section, you don't need to put extra efforts or so much efforts. I feel like you just need to qualify that section. Yes. So once you are preparing for a qualifying section, you should just directly go and start preparing through question solving. You can make your notes, like I solved marathons, even the marathon that existed for 2021 NABARD, they were there on the YouTube. So I went down 1 year back and I found ki haan, ye sare मैं मॉक्स लगा सकती हूँ. तो ARD ESI मैंने वहां से प्रिपेयर किया, एंड कुछ पार्ट ऑफ ESI वाज प्रिपेयरिंग थ्रू GA एज वेल. तो GA में कहीं भी मुझे ESI मिलता था कुछ कंटेंट, आई यूज्ड टू पे एक्स्ट्रा अटेंशन टुवर्ड्स इट. तो इस तरीके से मैंने ARD और ESI और जो क्वालिफाइंग सेक्शन था उसको बस इतना पढ़ा, जैसे डिसीजन मेकिंग, अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड, इट नॉट दैट कॉम्प्लिकेटेड बट इट वॉज अ न्यूली इंट्रोड्यूस्ड, स्टूडेंट उतना अटेंशन उसको नहीं दे पाते थे और वो बहुत सारे स्टूडेंट वहां लैक कर रहे थे. डिसीजन मेकिंग को भी मैंने पढ़ा, उसके नोट्स बनाए. अब क्वालिफाइंग जो है हमारा सेक्शन, उसको उसमें हमें सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट भी नहीं करने हैं, हमें नेगेटिव मार्क्स नहीं स्कोर करने हैं, हमें बस उसे क्वालिफाई करना. तो इतना आप करके बैठो उन सेक्शंस में कि आप क्वालिफाई कर जाओ, राइट? बाकी सारा टाइम आप इन्वेस्ट कर सकते हो अपना मेरिट सेक्शन में, अपनी मेहनत उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो कि आप GA प्रिपेयर कर लो, आप सब जो भी ऑब्जेक्टिव पार्ट है वो प्रिपेयर करो. और प्रीलिम्स का जो GA है NABARD का, I would tell each and every student, it is bit difficult. It is not a regular, normal GA level. Yes. They go and pinpoint exact stats. Ki what is that count? What was the allocation in budget? So you, तो जब मैं mock दे रही थी अपने prelims के, तो मुझे समझ में आ गया था कि जो मैंने preparation की है जी की, this is not sufficient. मुझे stats भी याद करने पड़ेंगे. Yes. तो मैंने अपने notes में stats बनाए, right? तो इस तरीके से मैंने GA की preparation. ओके, सो आई थिंक कैंडिडेट्स कैन लर्न इज दैट फेज वन प्रिपरेशन में स्ट्रैटेजी भी इम्पोर्टेंट है, एट द सेम टाइम स्मार्ट वर्क भी बहुत इम्पोर्टेंट है. एंड आई थिंक स्मार्ट वर्क के लिए आपको स्ट्रैटेजाइज करना पड़ेगा कि आप क्वालिफाइंग सेक्शन में क्या करोगे, एट द सेम टाइम मेरिट सेक्शन में क्या करोगे. नाउ लेट्स, ये तो फेज वन का डिस्कशन हो गया शिप्रा, लेट्स कम टू फेज टू. नाउ स्पेशलाइज स्ट्रीम में, जैसे कि IT स्ट्रीम हो गया और मे बी एनी अदर स्पेशलाइज स्ट्रीम, there is no any standard operating procedure for preparation also and for practice also. So aisa kya SOP hai jo ki future aspirants hai jo ki IT stream ko apply karenge unko tum batana chahoge preparation ke dauran? The crux of NABARD's mains exams is that they have descriptive answer writing, and that is the where you can score better, that has that flexibility as well. So sabse important tha ki aap, being a computer science student, in computer science we don't have much theory, we have everything in form of codes, in form of like numerics, we can't write descriptive answers, we don't have much content to it. So what I did was I started preparing notes. I used to write down an answer for 1 or 2 page, and not only on notebook, in descriptive exams, in the mains exam, we have to type the answers using keyboard, right? So we don't have enough typing speed. So I started preparing while typing answers in Word document in my laptop. And for computer science student and for all the specialist student, what I would suggest that you should use internet extensively. Make it as your best friend and write down all the, I mean, you should strategize. Again, you should strategize. You should identify ki this topic, this subject, I will prepare from this website. I will prepare from this particular book as well. और आपको अपने notes खुद बनाने हैं, और उन notes को जितना ज़्यादा ज़्यादा content उसमें आप add कर सकते हो, करो. उसके बाद एक आप एक second answer, मैं क्या करती थी, copy में notes करने बना लिए एक topic का, उसके बाद अब मुझे ये मान के चलती थी कि आप मुझे exam में ये आएगा तो मैं कैसे type करूँगी, फिर मैं laptop खोलती थी और मैंने फिर उन answers को type किया कि मुझे इसको 15 मार्क्स में अगर अटेम्प्ट करने को आ गया. मैंने जितने भी क्वेश्चंस किए वो सारे 15 मार्क्स को पर्सपेक्टिव में रख के किए कि 15 मार्क्स से प्रिपेयर हो जाएगा तो 10 मार्क्स ऑटोमेटिक आप लिखने के लिए कैपेबल हो. दूसरा एक मेंस एग्जाम में मैंने ऑब्जर्व किया था कि जो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं उनका एग्जाम छूट जाता है. उसके पीछे रीजन क्या होता है कि सब 10 मार्क्स
में लग गई या एक दो क्वेश्चन में बहुत ज्यादा कंटेंट डालने लगे। मेरी क्या स्ट्रैटेजी थी उसमें कि मैंने जो चार क्वेश्चन थे उनमें थोड़ा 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 लिख दिया। अब लास्ट के 20 मिनट्स बचे थे, अब मैंने क्या किया कि मेरे सारे क्वेश्चन अटेम्प्टेड है, मुझे जितना आता था मैंने लिख दिया। अब मुझे उसको बढ़ाना है, उसमें कंटेंट ऐड करना है कि वो 15 मार्क्स का आंसर लगे। तो व्हाट आई डिड वाज लाइक देयर वाज अ क्वेश्चन ऑन नॉर्मलाइजेशन, आई वेंट एंड आई रोट एग्जाम्पल्स इन इट। देयर वाज क्वेश्चन ऑन सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल, आई रोट एग्जाम्पल्स ऑन दैट। सो आई फाउंड कि हाँ, अब मेरा जो वर्ड लिमिट है वो रीच हो रही है और अब कंटेंट भी मेरा अच्छा हो रहा है, थोड़ा फ्लो भी मैंने मेंटेन किया, लाइंस ऊपर नीचे सब किया। और तब तो आपको लगे कि आपका पेपर छूटे करें, आपका कोई क्वेश्चन एम्प्टी नहीं गया, राइट। ये एक काम मैंने किया। दूसरा इंग्लिश का सेक्शन है, उसमें चार टॉपिक उसके एडवर्टीजमेंट में मेंशन रहते हैं। लाइक आपको एक एसे आएगा, आपको प्रेसी या फिर एक बिजनेस लेटर आएगा, और एक आपको आएगा आरसी। तो मोस्टली लोग ऐसे तो प्रिपेयर करते हैं, पर बिजनेस लेटर और प्रेसी लोग नहीं देते, देखते हो। उसमें बिजनेस लेटर और प्रेसी में सबसे की जो एलिमेंट है वो है उसका जो फॉर्मेट। नाबार्ड ने लास्ट ईयर भी आई थिंक बिजनेस लेटर पूछा था और इस बार ही बिजनेस लेटर पूछा। बिजनेस लेटर का आपको फॉर्मेट पता होना चाहिए। आपको दो तीन चार आप फॉर्मल और इनफॉर्मल बिजनेस लेटर आपको प्रैक्टिस करके जाना, तभी वो उस दिन आपका निकलेगा। वरना अगर आपको बिजनेस लेटर देख के आप घबरा जाओगे कि इसमें पैटर्न ही नहीं पता, राइट। तो बिजनेस लेटर और प्रेसी के साथ ये है मेरा स्ट्रेटेजी। सबको मैं यही स्टूडेंट्स को बोलूंगी हमारे कि आपको उसको प्रिपेयर करना है। ऐसे आपको आता है, आपको पता है, जो ऐसे में नाबार्ड क्या करता है, आपको मल्टीपल डोमेन्स मल्टीपल टॉपिक्स देता है। जरूरी नहीं है कि सिर्फ एक सोशल इशू पे ही सारे टॉपिक्स होंगे, कुछ सोशल इशू का टॉपिक होंगे, कुछ आईटी के टॉपिक होंगे। तो इतनी फ्लेक्सिबिलिटी एग्जाम भी आपको दे रहा है कि यू हैव टू पिक विच एवर डोमेन यू आर कंफर्टेबल एंड यू कैन राइट आंसर ऑन दैट। सो आप अपने एक दो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स बना लो। जैसे मेरा टेक्निकल बहुत अच्छा था, तो मैंने टेक्निकल जो एसेज होते हैं मैंने वो देखने स्टार्ट किया कि टेक्निकल टॉपिक्स क्या हो सकते हैं और उनपे आप ऐसे लिखो। तो ऐसे भी लिख के जाना है, प्रेसी भी करनी है, दो चार आरसी भी करनी है। जब आप इतना कर लोगे तो खुद को भी कॉन्फिडेंस बूस्ट रहेगा कि हाँ, मैंने कर लिया, इंग्लिश भी मैंने प्रिपेयर की है। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन विच आई विल आस्क इज दैट कि फेस 2 में डिस्क्रिप्टिव के साथ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, तो जनरल फॉर स्पेशलाइज्ड स्ट्रीम व्हाट इज द लेवल ऑफ दोज ऑब्जेक्टिव्स इन दोज स्पेसिफिक डोमेन्स। अगर मैं आपको आईटी स्ट्रीम के बारे में पूछूं तो हाउ वाज द ऑब्जेक्टिव, कैन यू प्लीज शेयर योर एक्सपीरियंस। सर, आई थिंक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस वर ऑफ मीडियम टू डिफिकल्ट लेवल। नॉट एवरी क्वेश्चंस वर डिफिकल्ट, नॉट ऑल द क्वेश्चन वर ऑफ मीडियम कैटेगरी, देयर वाज अ मिक्स ऑफ बोथ। तो अगर आपने प्रैक्टिस की है, आपने पढ़ा है, तो आप डेफिनेटली निकालोगे। यू विल बी एबल टू सी क्वेश्चंस, यू विल बी एबल टू सी दैट दे आर क्वेश्चंस दैट आर स्टैंडर्ड, लाइक दे कैन आस्क यू टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। दीज आर वेरी स्टैंडर्ड क्वेश्चंस इन कंप्यूटर साइंस डोमेन। यू हैव दैट नॉलेज, यू विल डेफिनेटली डू। सो आई वुड सजेस्ट स्टूडेंट फॉर डिस्क्रिप्टिव सब्जेक्टिव वंस, आई थिंक सॉरी इट्स द ऑब्जेक्टिव वंस, दे शुड स्टार्ट कंडक्टिंग, दे शुड स्टार्ट सॉल्विंग क्वेश्चंस। देर आर मेनी वेबसाइट्स लाइक सैन फाउंड्री, गीग्स वर्क्स और एनीथिंग लाइक दैट। यू जस्ट पिक इट एंड यू सॉल्व योर क्वेश्चंस, सो दैट यू ऑलरेडी हैव, यू आर स्टडिंग ऑल दीज टॉपिक्स थ्रू थ्योरी, राइट। और उसी के अगर आप जाके ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर लोगे तो आपका सब्जेक्टिव भी प्रिपेयर हो गया और आपकी सब्जेक्टिव की जो अंडरस्टैंडिंग है वो भी टेस्ट हो गई थ्रू ऑब्जेक्टिव। तो इस तरीके से आपने एक टॉपिक कवर कर लिया सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों में। ओके, द लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम माय साइड वुड बी शिप्रा दैट यू, इट्स एन ग्रेट ओकेजन टू हैव यू, आप सिलेक्ट हो गए नाबार्ड में, सो आई वुड लाइक टू टेक यू टू योर फर्स्ट डे ऑफ प्रिपरेशन एंड द रिजल्ट डे। व्हाट वाज योर फर्स्ट रिएक्शन व्हेन यू गॉट सिलेक्टेड, प्लीज शेयर योर एक्सपीरियंस। सर, आई कुड नॉट बिलीव दैट आई हैव मेड इट इन माय फर्स्ट अटेम्प्ट, एंड आई वाज एक्सट्रीमली हैप्पी, वेरी हैप्पी। आई फेल्ट दैट ऑल द हार्ड वर्क, ऑल द सैक्रिफाइस दैट आई हैव मेड इन द 10 मंथ जर्नी हैज रीप फेल्ट। आई वाज वेरी हैप्पी। चिप्रा, सो आई वॉन्ट यू टू गिव सम एडवाइस और फाइनल टिप्स फॉर आवर फ्यूचर एस्पिरेंट्स फॉर प्रिपेयरिंग नाबार्ड। One main tip for all the aspirants would be that find the motive why you want to do this job. There should be a motive, then only you will be dedicated, you will be committed towards attaining your goal. Second and few quick tips that I want to give and I want to share with all the aspirants, that you should make your own notes, you should read newspapers daily, you should try not to waste time, you should use internet extensively, you should practice questions more, and always be confident, have faith in your hard work, and then rest will fall in place. So it was very great to have you, Shipra.
I think apart from hard work, your dedication, there are two, three things I think most of the candidates learn from today's interview. That is, for preparation of such rigorous exams, knowledge, wisdom and smartness is very, very important. Mm-hmm. And I think you brought it all today because you are that type of person. And thank you very much for being here and sharing your experience. Mm-hmm. So with that, we come to an end to this interview. But you don't worry, because we are coming with lot such of interviews. If you like our Toppers interview series for NABARD 2022, please like this video, subscribe to our channel, as well as press the bell icon. And whatever your reactions are, आपको ये वीडियो पसंद आया कि नहीं, आपको ये वीडियो पसंद नहीं आया कि नहीं, आपको जो भी लग रहा है वो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए. थैंक यू.